अरमान की पहली पत्नी पायल हाल ही में अस्पताल से आई है। अभी भी तबीयत पूरी तरह से ठीक नहीं है, दवाइयाँ चल रही है। दरअसल रात के समय पायल को खांसी आती है और खांसी ऐसी आती है कि पूरी रात पायल खांसती ही रहती है। खांसी की वजह से पायल के आंसू भी निकल जाते हैं, लेकिन इसके बाद भी पायल की जीभ काबू में नहीं है। मेरे को इतनी खांसी होती है रात को, मेरा भी अंदर घुस गया, मैं इतना अंदर से मीठा खाने का मन कर रहा था। दरअसल पायल मिठाई की दुकान पर आई थी। पायल ने खुद बताया कि खांसी है, लेकिन उसके बाद भी पायल रसमलाई खा रही है, यानी खांसी जय भाड़ में। पहले पेट पूजा, उसके बाद सब कुछ। खैर हम तो यही कहेंगे कि पायल दी कुछ दिन कंट्रोल कर लो, पहले ठीक हो जाओ फिर कुछ भी खाओ।